अगर आपका बच्चा बार बार खांस रहा है तो आप चेस्टोन एलएस जूनियर सिरप का यूज़ कर सकते हैं। इस सिरप के अंदर लीवोसल्ब्यूटामोल, एम्ब्रोक्सोल, गोफेंसिन होता है जो बलगम को पतला कर बाहर निकालने का काम करता है और सांस लेना आसान बनाता है। बात करें इसके यूज़ की तो इस सिरप का यूज़ आप बलगम वाली खांसी में कर सकते हैं। बात करें इसकी डोज की तो 1 साल से 5 साल तक के बच्चे 2.5 ml दिन में 2 से 3 बार और 5 साल से 12 साल तक के बच्चे 5 ml दिन में 2 से 3 बार आप डॉक्टर की सलाह अनुसार यूज़ कर सकते हैं।